हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे छींकने की। जी हाँ, छींकने की। वैसे तो सभी लोग छींकते हैं, मगर क्या हो अगर आप छींकते समय अपनी नाक और मुंह दोनों को बंद कर लें। जी हाँ, क्या आपको पता है जब हम छींकते हैं तो हमारी जो बॉडी में एयर होती है और जो निकलने वाली एयर होती है उसकी स्पीड क्या होती है? जी हाँ, उसकी स्पीड कम से कम 100 टू 150 किलोमीटर पर आवर। मतलब आप एक गाड़ी या जो रेस कर रहे हैं उसकी स्पीड 100 किलोमीटर और 150 किलोमीटर हो और जो कि 3 सेकंड में निकल जाए। ये प्रेशर इतना भयानक हो सकता है दोस्तों, अगर आप इन दोनों को बंद कर लें तो आपके गले में छेद हो जाएगा। जी हाँ, ऐसा ही कुछ हुआ एक इंग्लैंड के निवासी 34 वर्षीय व्यक्ति के साथ। जब उनको छींक आई तो उन्होंने अपने मुंह और नाक दोनों को बंद कर लिया था, जिसकी कारण उनके गले में पीछे साइड छेद हो गया। इस छेद को होने के कारण वो तुरंत ही बेहोश हो गए। जब उनको अस्पताल ले जाया गया तो काफ़ी मशक्क़त के बाद लगभग 7 दिनों के बाद, जी हाँ 7 दिनों के बाद उनकी डेथ हो गई और रिपोर्ट में ये पता चला कि इनकी मृत्यु छींक आने से हुई है। जी हाँ, ऐसा फैक्ट आपको जानकर कैसा लगा तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें और कभी भी छींक को ना रोकें। धन्यवाद।